दोस्तों, इस वीडियो में हम कार्डबोर्ड और इंजेक्शन का उपयोग करके एक जेसीबी बना रहे हैं। इसमें मैंने इंजेक्शन से हाइड्रोलिक सिलेंडर कैसे बनाएं, इसके लिए मैंने दूसरी वीडियो पहले से बना रखी है, आप मेरे YouTube चैनल पर देख सकते हैं। और जेसीबी बनाना सीखने के लिए पूरा वीडियो देखो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए, क्योंकि जेसीबी बनाने का नेक्स्ट पार्ट मैं 3 से 4 दिन बाद अपलोड करूंगा।